कैसे हैं आप लोग। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेके आया हूं जो बहुत ही आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद होने वाली है। आज मैं बात करूंगा हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से आग्रह करना चाहूँगा कि आप लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप के बारे में आज बात करेंगे। तो हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप किस समय हम लोगों को इस्तेमाल करना चाहिए, आइए सबसे पहले उसी के बारे में जानते हैं। तो हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप मुख्य रूप से खांसी और COPD के इलाज के लिए ज़्यादातर इसका इस्तेमाल किया जाता है और कुकर खांसी, शलगम खांसी के लिए बहुत ही उपयोगी सिरप माना जाता है। जैसे आप सिगरेट, बीड़ी जैसा धूम्रपान करते हैं और इसके कारण से आपको कफ हुआ है तो आपके लिए हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप एकदम सही चॉइस होने वाली है। तो दोस्तों, ये हो गया हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप का इस्तेमाल हमें कब करना चाहिए। अब हम बात करेंगे कॉम्प्लेक्स सिरप का डोज कितना है। तो हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप को ये अधिकतम मामलों में दी जाने वाली हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप की खुराक है। कृपया याद रखें, हर रोगी और उनका मामला अलग अलग हो सकता है, इसलिए दवाई देने का तरीका, रोगी का आयु, रोगी का चिकित्सा इतिहास और अन्य कारणों के आधार पर हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप का खुराक अलग अलग हो सकता है। इसलिए आप इसका खुराक लेने से पहले आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, ये हो गया आप हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप का डोज हो गया। और इसके बाद हम बात करेंगे हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप का मार्केट में आप किन किन नाम से आप ले सकते हो, कि किन किन नाम से आपको मिल जाएगी और उनका प्राइस कितना होगा, ये हम आज अब बात करेंगे। तो हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप का विकल्प क्या क्या है, आइए जानते हैं। हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप मिलता तो है, आपको दवाई भी मिल जाएगी, किसी भी मेडिकल स्टोर में आपको मिल जाएगी। कॉम्प्लेक्स सिरप का सेम कॉम्पोजिशन से बना हुआ दवा जो हम आपको बताएंगे वो नीचे हम जैसे बता रहे हैं। जैसे आपको किन किन नामों से आपको कॉम्प्लेक्स सिरप की दवाई मिल जाती है मेडिकल स्टोर में, तो आइए जानते हैं। जैसे GRD है, जिसका प्राइस आपको 259 रुपया पर जाएगा। उसके बाद कॉल एड है, उसका 158 रुपया पर जाएगा। उसके बाद MCBM 69 FE सिरप है, वो आपको 68 रुपया 68 पैसे पर जाएगा। उसके बाद है मेक्यूचेक सिरप है, उसका 250 रुपया आपको पड़ जाएगा। उसके बाद है कार्बोल प्लस है, उसके बाद 52 रुपया 10 पैसा इसका दाम है। उसके बाद लैक्टोबैसिल प्लस सिरप है, इसका 120 रुपया दाम पड़ेगा। उसके बाद है बायोस्टार गोल्ड, उसका 82 रुपया 90 पैसा पड़ जाएगा। उसके बाद आता है पॉलीक्रोल सिरप, इसका दाम आपको पड़ जाएगा 78 रुपया 39 पैसे। उसके बाद है सेल्कल OS, जिसका आपको 161 रुपये में मिल जाएगा। और लास्ट जो है वो है A to Z गोल्ड, ये 125 रुपया में आपको मिल जाएगा। तो ये हो गया हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप का जो आपको विकल्प। जैसे आप हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप आपको नहीं मिल रहा है कहीं पे, तो आप ये दवाइयाँ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सेम कॉम्पोजिशन का दवाइयाँ है, तो आप इसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सेम काम करेगा, सब कुछ सेम ही होगा, कोई अलग नहीं होगा। तो दोस्तों, अब हम बात करेंगे हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप की साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप आयुर्वेदिक दवा है और आयुर्वेदिक दवा की कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होती, लेकिन आप इसकी ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल करने से आपको परेशानियां हो सकती हैं। इसलिए आप इस्तेमाल करने से पहले अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क कर लें। दोस्तों, ये आज का वीडियो में आप लोग समझ गए होंगे कि कॉम्प्लेक्स सिरप कब हमें इस्तेमाल करना चाहिए, कितना इस्तेमाल करना चाहिए। यदि आपको हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप नहीं मिल रहा है तो उसके जगह पे आप कौन कौन सा दवाई इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हम बात करेंगे ये हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप का प्राइस कितना पड़ता है। तो जैसे हिमालय कॉम्प्लेक्स सिरप 100 ml का बोतल में आता है सिरप, इसका दाम आपको
आपको मिल जाएगा 60 रुपये में। किसी भी मेडिकल स्टोर में आप आसानी से इसे ले सकते हो। तो ये पूरा वीडियो देख देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।